वेलकम टू कोई टेक चैनल। दोस्तों मेरा नाम सोनू कोरी। आज की वीडियो है 200 Mbps का कनेक्शन करना है, FTTH कनेक्शन। जैसे कि कस्टमर हैंड पे आपको प्रॉपर तरह से दिखाता हूँ कैसे कनेक्शन करा है और किस तरह से कनेक्शन करा है हमने। और मैंने ये भी वीडियो प्रॉपर ब्लॉग की तरह ही शूट करी है। चलो वीडियो एंजॉय करो। और जिनने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं करे सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर का बटन आ रहा है, जाके सब्सक्राइब कर लो दोस्तों जाके। कैसे कनेक्शन करें, चलो कस्टमर हैंड पे जाके आपको पूरी वीडियो प्रॉपर तरह से दिखाते हैं। जैसे कि मेरी वीडियो में हर वीडियो में आपको दिखाता हूँ मैं जेसी बॉक्स में स्प्लाइसिंग करते हुए फाइबर ऑप्टिक केबल जो होती है वो स्प्लाइसिंग करते हुए, और कस्टमर के यहाँ पे और राउटर में हर वीडियो में दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो ये हम जेसी बॉक्स लगा रहे हैं कस्टमर के यहाँ पे जो स्प्लाइसिंग करते हैं, जॉइंट बॉक्स जिसे कहते हैं। ये इनका डुअल बैंड राउटर है एक्साइटल ब्रॉडबैंड का, 4 एंटीना वाला। जो नए व्यूअर्स मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो मेरा जाके चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे कि मैं हर तरह की वीडियो फाइबर ऑप्टिक केबल इंटरनेट के ऊपर वीडियो में बनाता रहता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो ये फाइबर मशीन है। स्प्लाइसिंग करने के लिए हम एक कोर पैच केबल जिसे कहते हैं वो स्प्लाइसिंग करने के लिए हम यहाँ पे छील रहे हैं, और छीलने के बाद इसे स्प्लाइस कर देंगे फाइबर ऑप्टिक केबल के लिए जो हम राउटर के अंदर लगाएंगे। इससे इंटरनेट चलता है, लाइट के विजन से इंटरनेट चलता है इसके अंदर। और जैसे कि आप देख सकते हो अभी स्प्लाइसिंग हो रही है। ये फाइबर जो ऑप्टिक केबल होती है इसकी पैच केबल होती है, हम इसे काट के स्प्लाइसिंग मशीन में लगा के स्प्लाइस करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो आपको लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर देना। वीडियो के एंड में मैं आपको स्पीड टेस्ट करके दिखाऊंगा। ओकला स्पीड टेस्ट पे आपको 200 Mbps का प्लान जो हमने यहाँ पे लगाया है 200 Mbps का स्पीड टेस्ट करके लैपटॉप में दिखाऊंगा प्लान के, और आपको प्रॉपर तरह से पूरी स्पीड दिखाऊंगा कि स्पीड आ रही है कि नहीं आ रही वीडियो के अंदर। जैसे कि हमने पूरी तरह से इंटरनेट सेटअप कर दिया यहाँ पे, और आपको मैं स्पीड टेस्ट करके दिखा रहा हूँ कस्टमर के यहाँ पे, कस्टमर के लैपटॉप में आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब कर देना दोस्तों वीडियो जाके। अच्छी लगे तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब कर देना।